दोस्तों कालू अपना जैसे ही टी शर्ट खोलते हैं उसका बॉडी देखकर सभी लड़कियां कालू पर फिदा हो जाते हैं। और यहाँ देखकर लंबू बौनू मोटू भी कालू के बॉडी को देखने लगते हैं। तभी बौना आदमी उठकर अपना टी शर्ट खोलने लगते हैं और सभी लड़कियों के सामने अपना बॉडी दिखाने लगते हैं। लेकिन बौने आदमी का बॉडी देखकर सभी लड़कियां हंसने लगते हैं। यहाँ देखकर बौना आदमी बहुत गुस्सा जाते हैं और बॉडी नहीं होने के कारण बहुत रोने लगते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं। बौने को इस तरह देखकर लंबू को रहा नहीं जाता है और अपना बॉडी दिखाने के लिए लंबू कुर्सी से उठ जाते हैं और दौड़कर कुछ लाने के लिए जाते हैं। लेकिन लंबू आदमी जॉब करने वाले हैं, वहाँ देखकर आप भी लंबू के फैन हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और जैसे ही लंबू आदमी अपना शर्ट खोलते हैं, बॉडी दिखाने की बजाय बहुत सारे पैसा पेट में चिपका के लाते हैं, जिसे देखकर सभी लड़कियां लंबू पे फिदा हो जाते हैं।